हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करेंगे टार्कन का कूलिंग पैड। आप जैसे अगर आप बेसिकली गेमिंग एडिशंस के लिए अगर आप जैसे गेम के शौकीन हैं, आप प्ले करते हैं GTA 5 या वॉच डॉग 2, तो आपका मतलब 2 मिनट के अंदर अंदर आपका लैपटॉप बहुत हीट करने लगता है। तो इसी के लिए मैं आज इस वीडियो में बताऊंगा आपके लिए कौन सा कूलिंग पैड बहुत सही है। वैसे मैंने तो ये अमेजोन से परचेज किया है टार्कन का कूलिंग पैड, जिसमें 4 फैंस हैं विद LED। अब देखते हैं कितना मददगार साबित होता है, इसलिए बिना समय गवाए हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक करना मत भूलिएगा, और दोस्तों सब्सक्राइब तो प्लीज़ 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 ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों अब हम इसकी अनबॉक्सिंग से शुरू करते हैं। इस बॉक्स को ओपन करते हैं पहले। वाह, वाह, लुक वाइज में तो बहुत अच्छा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये USB पोर्ट्स हैं इसको चलाने के लिए, और ये जो मिनी बटन्स हैं, रोल्स व्हील बटन्स, ये फैंस की स्पीड को कम या तेज़ करने के लिए है। और इसके नीचे सपोर्टर्स दिए गए हैं, ये रबर्स, जिससे कि मतलब ये स्लिप ना हो और एक जगह पे मतलब टिका रहे। और यहाँ पे क्लैंप है जिससे कि ये सीधा खड़ा रहे, इससे कि आपको लैपटॉप चलाने में आसानी होगी और नीचे से जो एयर आएगी वो बाहर की तरफ निकल जाए। और ये USB केबल है इसकी, ये सो नाइस, दिखने में भी अच्छी लग रही है। और ये जो इसकी पूरी फिनिश है, बेसिकली साइड की प्लास्टिक है और नीचे की पूरी प्लास्टिक है। और ये जो क्लैंप दिए गए हैं ये लैपटॉप को सपोर्ट करने के लिए दिए गए हैं। तो हम आपको इसको लैपटॉप मतलब यूज़ करके दिखाते हैं तो कैसे यूज़ होगा। हम इसको लैपटॉप रख के दिखाते हैं आपको। एक जस्ट वेट। ये लग चुका है, तो आप देख सकते हैं इसमें अभी चारों फैन वर्किंग में। अभी बटन जैसे हमने बताया था आपको, एक बटन 2 फैंस को कंट्रोल करता है। अभी 2 फैन चल रहे हैं विद LED। देखिए इसमें 4 फैंस हैं विद 4 LED, और इससे कूलिंग भी बहुत अच्छी है। देखिए फैन कितना ब्यूटीफुल लगे हैं। अच्छी लगी हो तो आप लाइक करना मत भूलिएगा,
और 200 सब्सक्राइब तो प्लीज़ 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 ज़रूर कीजिएगा।